बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी सब ठीक ठाक हैं। और आज हम आपके शेयर करेंगे चिकन अचार गोश्त की रेसिपी, जो कि बहुत ही मज़ेदार, स्पाइसी, चटपटी, इतनी मज़ेदार है कि खाकर आपका दिल खुश हो जाएगा। तो चलिए सबसे पहले हम चीज़ें देख लेते हैं। यहाँ पे हमने चिकन लिया है हाफ़ के जी, और साथ ही साथ प्याज है, यहाँ पर चॉप की हुई, टमाटर है, पेस्ट हमने इस्तेमाल करना है, दही है, और साथ में हमने धनिया, हरी मिर्च, और नींबू, और साथ में नेचुरल का अचार, गोश्त मसाला, और ये है लहसुन अदरक का पेस्ट। अब करना क्या है, सबसे पहले लेंगे एक भगोना, जिसमें भगोना या कढ़ाई जिसमें आपने बनाना है, उसके अंदर डालेंगे 2 बड़े चम्मच ऑयल। ऑयल गर्म हो जाएगा, फिर हम इसके अंदर डालेंगे एक बड़े साइज़ की प्याज ली थी, जिसको हमने चॉप करके इसके अंदर शामिल कर देना है और इसे फ्राई करेंगे। हल्की आंच पे इसको फ्राई होने के लिए रखते हैं। और अब हम कर लेते हैं अपना मसाला तैयार। आसान सी रेसिपी है, बहुत ही शानदार रेसिपी है। इससे पहले आपने कभी भी ये रेसिपी नहीं देखी होगी, तो हमने लेनी है यहाँ पर 1 कप दही, और उसके अंदर डालेंगे 2 चम्मच नेशनल मसाला, और इसको करेंगे मिक्स। और बाकी का मसाला हम इसे करते हैं साइड पर, बाकी का मसाला हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। और अब देख लेते हैं प्याज। प्याज हमारी तकरीबन यहाँ पे फ्राई हो चुकी है। प्याज को हमने कोई कलर नहीं देना, बस लाइट सा सॉफ्ट करना है। और जैसे ही थोड़ा सा कलर इसका चेंज होगा, फिर हम इसके अंदर शामिल करेंगे चिकन। चिकन हमने लिया यहाँ पे हाफ़ के जी, धोकर इसको रख दिया था और इसका सारा पानी निकाल लिया था गोश्त का। और इसको अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। चिकन को फ्राई करने से बहुत ही मज़े का टेस्ट आता है, और ना ही चिकन टूटता है। ये मैं आपको हर रेसिपी में बताती हूँ। और जैसे ही हम चिकन डालेंगे, साथ ही साथ इसके अंदर शामिल करेंगे 1.5 चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट। प्याज और लहसुन अदरक के साथ साथ ही हम इसे चिकन को फ्राई करेंगे, और हल्की आंच पे करना है, बहुत ज़्यादा तेज़ आग नहीं करना। तो चिकन जब तक फ्राई होता है, अब हम इसके अंदर बाकी चीज़ें डाल देते हैं। 1 चम्मच हमने यहाँ पे लेना है सुरख मिर्च पाउडर, और हाफ़ चम्मच लेना है यहाँ पे हल्दी। और अब आप इन सब चीज़ों को अच्छे से दही में मिक्स कर लेंगे, और मिक्स करके करते हैं साइड पर। और देख लेते हैं चिकन को। चिकन भी माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत अच्छे से हमारा फ्राई हो गया है। कलर आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत कलर आया फ्राई होने से। क्योंकि फ्राई करने से एक तो इसकी महक, चिकन की जो अपनी एक महक होती है वो ख़त्म हो जाती है, और दूसरा चिकन टूटता नहीं है, और टेस्ट में बहुत ही मज़े का बनता है। अब आगे जो हमने इसके अंदर मसाले डालने हैं, वो है धनिया पाउडर। 1.5 चम्मच हम इसके अंदर डालेंगे धनिया पाउडर, और 1 चम्मच डालेंगे इसके अंदर नमक। और अब इन मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे। बाज़ार वाले मसालों से ज़्यादा हमने घर के मसाले इस्तेमाल करने हैं। और बाज़ार के मसाले बहुत, या डब्बे वाला है, चाहे आप होममेड मसाला लें या डब्बे वाला मसाला लें। डब्बे वाले मसाला हमने सिर्फ 2 चम्मच डालनी है, ज़्यादा नहीं, टेस्ट के लिए। और फिर डालेंगे इसके अंदर हम टमाटर। टमाटर लिए थे हमने 4, तकरीबन मीडियम साइज़ के टमाटर थे, क्योंकि टमाटरों से हमारी जो रेसिपी है उसके अंदर एक ग्रेवी होगी। ग्रेवी के साथ बनाएंगे, और इससे बहुत ही अच्छा मज़े का टेस्ट आता है, और सभी ग्रेवी को पसंद करते हैं। इसीलिए मैंने 4 टमाटर लेके उसका पेस्ट बना के इसके अंदर डाल के इसको पका लिया है। और इसको 5 से 6 मिनट के लिए पकने देंगे, ताकि चिकन भी गल जाए और टमाटर भी अच्छे से पक जाएं। तो यहाँ पे हमने दरमियान दरमियान में 1 से 2 बार चम्मच चला के भी देखना है, क्योंकि हमारी ऐसा ना हो बिल्कुल ही खुश्क हो जाए। तो यहाँ पर हमारे टमाटर बहुत अच्छे से पक चुके थे, गल गए थे, और चिकन भी तकरीबन हाफ़ कुक हो गया था। और अब हम इसके अंदर डालेंगे दही वाला मिक्सचर, ताकि जो हमारी कसर रह गई है चिकन में, वो भी अच्छे दही के साथ अच्छे से पक जाए, क्योंकि मसाले भी पक जाएंगे और दही का जो चिकन है वो भी गल जाएगा। और थोड़ा सा ग्रेवी बनाने के लिए हम इसके अंदर डालेंगे हाफ़ कप पानी। पानी डालकर अब हम इसे मज़ीद पकाएंगे। हल्की आंच पे ही पकाना है, हमने तेज़ आग नहीं रखनी यहाँ पर। तेज़ आग रखने से, क्योंकि हमने बहुत ज़्यादा पानी नहीं डाला, एक तो लगने का भी डर होता है, और सारा पानी ड्राई ना हो जाए और चिकन भी कच्चा रह जाता है, जो कि अच्छा नहीं लगता। चिकन अच्छे से कुक होना चाहिए। हल्की आंच पे हमने उसको पकने के लिए रख दिया है। और अब हम इसको कर लेते हैं मिर्चों का मसाला तैयार। मिर्चों के मसाले के लिए हमने वही नेचुरल के 2 चम्मच मसाला लिया है, और हाफ़ लेमन जूस इसके अंदर डालकर हम एक
इन मिर्चों को भर लेंगे। यहाँ से लिए 5 से 6 हरी मिर्चें, उनको कट लगा के मसाले के साथ भर लिया है। ये मिर्चें मेरे घर में बहुत ज़्यादा पसंद की जाती हैं, खुसूसी अचार गोश्त के साथ बहुत ही मज़े की लगती हैं ये। और यहाँ भी हम देख लेते हैं हमारा ग्रेवी कितनी पकी है। ग्रेवी तकरीबन पक चुकी है, लेकिन थोड़ी सी अभी कसर बाकी है। मुझे इसे थोड़ा सा और मज़ीद पकाना है, 2 से 3 मिनट मज़ीद इसे पकाएंगे। हल्की आंच पे ही पकाना है, तेज़ आंच पे वैसे भी खाना जो गोश्त ख़ास तौर पे बनाया जाता है वो है हल्की आंच पे ही ज़्यादा मज़े का बनता है। तो यहाँ पर हमने गोश्त को चिकन हमारा अच्छे से गल चुका था और ग्रेवी भी मज़ीद इसे हम दम वाली आग पर पकाएंगे। मिर्चें डालकर और दम वाली आग पे रख देंगे 2 से 3 मिनट के लिए। और जैसे दम हमारा लग जाएगा फिर हम इसके ऊपर गार्निश करेंगे धनिए की। मज़ेदार सा हमारा अचार गोश्त बनके तैयार हो गया है। उम्मीद करती हूँ आपको आज की रेसिपी पसंद आई होगी, और पसंद आई हो तो जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें और कमेंट करके ज़रूर बताया करें आपको रेसिपी कैसी लगी। और वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दिया करें। आपके एक लाइक से हमें बहुत ही ज़्यादा हौसला मिलता है, खुशी होती है, और जो इतनी मेहनत करते हैं वो सारी मेहनत वसूल हो जाती है हमें आपके एक लाइक से। एंड भी हम इसे चटपटा बनाने के लिए हाफ़ लेमन जो था बाकी वो इसके अंदर डाल देंगे। और अब करते हैं डिश आउट। मज़ेदार सा हमारा तो अचार गोश्त बन के तैयार हो गया है। खाएं और इंजॉय करें, और मुझे दें इजाज़त नई वीडियो आने तक। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।